तो गाइस अभी हो रहा है शाम के टाइम और जो चांद का नज़ारा है गाइस मज़े आ रहा है। तो सोच रहा हूँ आप लोगों तक भी शेयर करूँ। ये देखो गाइस कितना ज़्यादा गजब लग रहा है। ये था चांद का नज़ारा। बाकी ये देखो गाइस माउंटेन का जो व्यू है ये देखो अभी थोड़ा सा नज़र आएगा। बिल्कुल ही टिमटिमाता है, ऐसा लग रहा है तारा आसमान में तारा टिमटिमा रहा है। बहुत ज़्यादा ही गजब लग रहा है। जितना आप देख रहे हो टिमटिमाता हुआ लाइट सब में घर है बहुत ज़्यादा। दिन में उतना पता नहीं चलता है लेकिन जैसे रात होता है मज़ा आ जाता है। एक उम्र से फरेब सफर खा रहे हैं हम, मालूम ही नहीं है किधर जा रहे हैं हम। फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए लोकेशन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, टेक।